नमस्कार दर्शक बंधु शुभ सकाळ आज हूँ एप्रिल 9 2025 मजे आपण पाखक ओडिशा तथा देश विदेश किसी बछा बछा गुरुत्वपूर्ण खबर नहीं आसी जो खबर गुड़िक आपण मैंने जानवा निहाती जरूरी तेणुक भिडियो को शेष पर्यंत देखूँ चैनल को नुआ कर दयाकोरी चैनल को ही सब्सक्राइब कर पाखर आसुवा बेल आइकन कॉल रे सेट कर दिंतु तेज डेरी नक चलतु आज खबर उपर नजर पकाइबा। आज प्रथम खबर सरकार लदिले गैस बोझ एकाथरके 50 टंका बढ़िला एलपीजी सिलिंडर मूल्य दरदाम वृद्धि को नहीं साधारण लोके हंतसंत होता बेले आहरी बोझ बढ़ाइले केंद्र सरकार एथर घरोई एलपीजी गैस दर बढ़ाई खाउटी पकेट उपरे प्रहार कर सरकार एकाथर एलपीजी सिलिंडर दाम 50 टंका बढ़ाई केंद्र सरकार घरोई 14 केजी सिलिंडर गैस उपरे 50 टंका वृद्धि कर सरकार एपरिक उज्ज्वला योजना मिलुवा गैस सिलिंडर दाम बढ़ाई। पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी कहते अंतरराष्ट्रीय बजार में मूल्य वृद्धि घटुवा बेले एठारे कमुछि रोषे गैस सिलिंडर 50 टंका बढ़ाया को निष्पत्ति नैछु आगामी दिन में यार समीक्षा कराजिबो एवं मूल्य को ह्रास करे। परवर्ती खबर वाणिज्य युद्ध भय कमुछि सुना दर सोमवार दिन राजधानी दिल्ली में सुनार मूल्य ह्रास परिलक्षित होइछि। सोमवार सुना मूल्य में 1550 टंका ह्रास पाई 10 ग्राम पिछा 91,450 टंका पहुंची। ऑल इंडिया सफार एसोसिएशन ज्वेलरी और स्टॉक मान द्वारा विपुल परिमाण में बिक्री और विश्व बजार में दुर्बल प्रदर्शन जो यहाँ ह्रास पाई कहुई। परवर्ती खबर पृथ्वी छाड़े माँ गंगा आसला विलुप्त होबार गंगा नदी को नहीं पर्यंत अनेक भविष्यवाणी हो साराणी एवं आध्यात्म और विज्ञान मिलित दावी कर पृथ्वी गंगा फेरवा समय निकटतर है। जो गोमुख ग्लासीयर गंगा को अवतरित धारा बहुची से संपर्क में वैज्ञानिक मैंने चेतावनी दे सारे यही धारा खूब शीघ्र बंद हो वैज्ञानिक मैंने कही सारे ए पुराण को स्वीकार कले पृथ्वी माँ गंगा को विदाय नेबार समय आसी सारा भविष्यवाणी को स्वीकार कले घटना पृथ्वी गंगा विलुप्त होबार सूचक मन एमितिरे कथार वर्णना श्रीमद भगवत गीता पुराण में। परवर्ती खबर एप्रिल 22 रे सुभद्रार तृतीय किस्ती सर्वे पर मिलिबो सुभद्रार तृतीय किस्ती एने सूचना देछन्ती उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिडा अयोग्य हिताधिकारी सर्वे पर तृतीय किस्ती टंका दियाजिबो 1,70,000 हिताधिकारी भितर जो माने योग्य पाइबे सेमानकु टंका दियाजिबो। तृतीय किस्ती पर 21 वर्ष होइथिले पुणी सुभद्रा ओपेन हेबो। एप्रिल 14 पर घरे घरे बुली सर्वे करिवे कहिसन्ती उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिडा। 22 और 23 तारीख में नूतन आवेदनकारी को सुभद्रा टंका मिलिबो। रविवार सुधा 1,70,000 नुआ आवेदन करिसेंती। परवर्ती खबर आयुष्मान योजना रे बेसी सुविधा पाइबे 70 वर्ष अधिक वयस्क अग्राधिकार भितर सामिल पाई कटक रे घर को घर सर्वे आरंभ। आसंता 11 तारीख राज्य में लागू होगाकू जाउछि आयुष्मान भारत योजना। राज्य सरकार पूर्व स्वास्थ्य बीमा कार्ड प्राय सबु सुविधा आयुष्मान भारत कार्ड रे मिलिबो। तेबे पूर्व बीमा 900 मेडिकल चिकित्सा सुविधा मिलुथिबा बेले एबे आयुष्मान भारत कार्ड रे सारा देश में 29,000 मेडिकल चिकित्सा सुविधा मिलिबो। किंतु आयुष्मान भारत योजना सबुठ बड़ सुविधा मिलिबो 70 वर्ष अधिक वयस लोकों को। नो आयुष्मान भारत योजना 70 वर्ष वयस अधिक समस्त व्यक्ति मागणे चिकित्सा सेवा पाइबे। कोटिपति ठारू आरंभ कर साधारण गरीब लोक जी भी 70 वर्ष वयस अधिक से समस्त आयुष्मान भारत योजना चिकित्सा सेवा पाइबे। 70 वर्ष बयस जो मैंने पूर्व राज्य सरकार स्वास्थ्य बीमा योजना सामिल अच्छा से स्वाभाविक भाव आयुष्मान भारत योजना सामिल हो पारे किंतु जो मैंने करदाता बा धनिक श्रेणी होइथिबारु सरकारी बीमा योजना अंतर्भुक्त होई नाहंती से आधार कार्ड ई-केवाईसी कर योजना सामिल हो पारे। कटक जिले में एभली लोकों को अग्राधिकार भितर सामिल करने घर को घर सर्वे आरंभ हो जाइछि। परवर्ती खबर ट्रम्प को तारीफ आक्रमण परति पारला नहीं अमेरिकार स्टॉक मार्केट खोलिबा मात्रे क्रैश होइगला। सोमवार खोलिबा मात्रे अमेरिकीय स्टॉक बजार क्रैश होइछि जहाँ प्राय 5% ह्रास रेकर्ड करा जायतिला। वॉल स्ट्रीट रे एक बड़ ह्रास सहित कारबार आरंभ होइतिला एवं समस्त प्रमुख स्टॉक सूचनाक द्रुत ह्रास पाइतिला। निवेशक माने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प को तारीफ नीति विषय गभीर चिंतित थिबा देखा जाय। परवर्ती खबर मैट्रिक खाता मूल्यांकन शेष टाबुलेशन पई प्रस्तुत बोर्ड मे मास प्रथम सप्ताह रे रिजल्ट। मैट्रिक खाता मूल्यांकन शेष होइछि केवल किछि अन्य भाषा उत्तर खाता यथा बेंगली तेलुगु उर्दू भाषा खाता बोर्ड ऑफिस परिसर में मूल्यांकन चलिछि। राज्यर 52टी जाक मूल्यांकन केन्द्र में मूल्यांकन सरी उत्तर खाता गुड़िक माध्यमिक शिक्षा परिषद कार्यालय में कड़ा सुरक्षा व्यवस्था पहुंचा पर सेगुड़िकर टाबुलेशन पाई प्रस्तुति आरंभ होइछि। टाबुलेशन किपरि त्रुटि शून्य हेबो सेथिलागि बोर्ड कर्तृपक्ष गुरुत्व दैछन्ति। एथिलागि दायित्व रे थिबा अधिकारी मानक सहित कर्तृपक्ष समीक्षा करिसन्ति। टाबुलेशन पर परीक्षा फल प्रस्तुत लगी प्रोसेसिंग कराजिबो। मे मास प्रथम सप्ताह रे फल प्रकाशन लगी समय धार्य रहिथिबारु टाबुलेशन और मार्क प्रोसेसिंग कार्य आसंता 2 सप्ताह मध्य शेष करने धार्य कर रोल नंबर आधार मार्क प्रोसेसिंग कार्य पर सर्टिफिकेट प्रस्तुति कार्य आरंभ हो। फल प्रकाश मात्रे डिजिटल सर्टिफिकेट
वेबसाइट उपलब्ध करने व्यवस्था थिबारु शेष सप्ताह मध्य सर्टिफिकेट प्रस्तुति कार्य सारिया कर्तृपक्ष लक्ष्य रखिछन। परवर्ती खबर पुराना सिम कार्ड बदलाइबे केंद्र सरकार। चाइना चिपसेट पलटि चिंतार कारण। देशर सर्वोच्च साइबर सिक्यूरिटी एजेंसी अनुसंधान पर चाइना चिपसेटर नमूना मिलबार भारत पुराना मोबाइल फोन सिम बदलाइक एक प्रस्ताव उपर विचार करुथिबा अधिकारी कहिसंत। जातीय साइबर सुरक्षा संयोजक एवं गृह मंत्रालय द्वारा चलिथिबा जांच जातीय सुरक्षा चिंता बढ़ाई देलानी। फल प्रथम पदक्षेप स्वरूप मोबाइल फोन रे पुराना सिम कार्ड को बदलाई देबे। तेबे टेक्नोलोजी चैलेंज को दृष्टि रखी एभली पदक्षेपर संभाव्यता को मूल्यांकन करा जाउछि। वोडाफोन आइडिया लिमिटेड, भारत एयरटेल लिमिटेड, रिलायंस जियो लिमिटेड एवं टेलीकॉम विभाग अधिकारी सह सिम कार्ड भली सामग्री क्रय सुरक्षा बढ़ाइबा एवं सिम बदलाइबा एक ढांचा खोलिया एनपीसी बैठक करिछि। भारत में 1.15 बिलियन मोबाइल ग्राहक अच्छी एवं चाइनार मूल चिप सहित सिम कार्ड अल्प प्रतिशत डाटा सुरक्षा को नहीं चिंता बढ़ाई थाए। जातीय सुरक्षा दृष्टि हुआई एवं जेटी भली चाइनार उपकरण उत्पादकारी उपर सरकार प्रतिबंधक लगाई। शेष खबर दुई भाग है फालकनामा एक्सप्रेस। पुणी रेल दुर्घटना दुई भाग होगला फालकनामा एक्सप्रेस। आंध्र प्रदेश श्रीकाकुलम पलसा निकट में मंगलवार घटी एक रेल दुर्घटना। विशाखापट्टनम दे शालीमार जाउथिबा फालकनामा एक्सप्रेस दुईटी एसी बगी ट्रेन रू अलग हो जाइछि। फल शताधिक यात्री फसी रही सहित आतंकित हो पड़ते। तेज दुर्घटन मृत हाथ नहीं कौन सूचना मिल पारि ना। यात्री मान कहवा अनुसार समादेवी मंडसा गांव मध्य दुर्घटना घटी। फल यात्री मैंने 2 घंटार अधिक समय धरी असुविधार सम्मुखीन होते। टेक्नीशियन मान रेल अधिकारी मैंने घटनास्थल में पहुंची दुई बगी को ट्रेन सह जोड़ी। यापर ट्रेन टी गंतव्य स्थल अभिमुखे जाइथिबा जणा पड़िछि। अवरबखे कारण एकाधिक ट्रेन विलंबित होइथिबा मध्ये जणा पड़िछि। तबे हाथिला गोटे वीडियो जदि वीडियो भल लगी वीडियो गोटे लाइक करदेबे। चैनल को नुआ करे दयाकरी चैनल को भी सब्सक्राइब करी पाखरे आसिथिबा बेल आइकन को सेट कर दियंतु।